बराबर करते हो। लिया बॉल? बॉल बॉल था, हार्ड बॉल थी। लिया था बेटा? हाँ दीदी थी। अच्छा, नहीं बच्ची को साथ लेके आए थे। मिलने आए थे तुमसे? हाँ जा रहे थे बड़ी वाली दीदी को इधर ही से। हाँ तो वही मिलने के लिए आए। ओके। सीधा रखो बॉडी को, ठीक है ना? हाँ सीधा रखो। पूरा तनाव है पूरा। हाँ गर्दन यहाँ इसको पकड़े, यहाँ पे पकड़ो इसको समझ बुद्धि से, तो गर्दन को उधर ले जाओ। चलो लेके जाओ। हाँ लेके जाओ, बार बार इधर नहीं लाना है। हाँ खाली इधर ले जाना, ठीक है ना? फिर ठीक है। हाथों की कैसे एक्सरसाइज करनी है? पूरा हाथ ऐसे खोलना है जी। खोलो पूरा। पेन हो रहा है जी? बैठो, सीधा रहो, सीधा रखो आराम से। नींद आ रही है रात में जी? ठीक है, सीधा लेट जाओ, सीधा। कमर पे दर्द जो था वो है? कमर में कोई दर्द था? ज्यादा इधर रहता है, नहीं रहता है, खाली बस बाएं साइड, बाएं कंधे में। नहीं हो कंधे में तो दोनों में रहता है। हाँ हाँ रीढ़ में ज्यादा रहता है। क्या कहा जाता है? रीढ़ की हड्डी में जी। अच्छा, बुखार भी आया था कभी क्या? जी पहले टाइफाइड हुआ था। हाँ ठीक है। गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, फिर से ढीला छोड़ो। हाँ एक बार और ढीला छोड़ो। चलो फिर से लो, छोड़ो। गहरी सांस लो, अगेन ये छोड़ो। हाथों पे उठो, आगे हाथ आगे कर ले जाओ। नीचे जाओ, उठो ऊपर, फिर से नीचे जाओ। चलो उठो,
थोड़ा सीधा करो, गहरी सांस लो, ठंडा छोड़ो, हाँ फिर से, हाँ ठीक है, हाँ धीरे धीरे, हाँ ऐसे एकदम सीधा रखते हुए मोड़ो इधर, पहले मोड़ो, हाँ ठीक है ना। ये एक्सरसाइज करनी है, समझ में आ गया। दिन भर में 10 बार करो, करो फिर से, दोबारा, ठीक है अभी क्या